एकाग्रता की कमी, मन का विचलित रहना, नींद नहीं आना और बहुत ज्यादा ओवरथिंकिंग करना। शारीरिक रोग में बात करें तो खांसी, बलगम और फेफड़े से जुड़े हुए रोग, ये समस्याएं अगर आपको है तो निश्चित ही आपका चंद्रमा, आपका मून प्लैनेट खराब है। मून प्लैनेट खराब होने से माता के साथ और माता तुल्य महिलाओं के साथ में आपके रिश्ते खराब हो जाते हैं। चाहकर भी आपको महिलाओं से सम्मान नहीं मिल पाता, नींद की परेशानियां हो जाती हैं और तरह तरह के विचार आते हैं। शुभ चंद्रमा के लिए शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को चंद्र दर्शन करें।